بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي حبك تقوى والإيمان وبغضك الكفر والنفاق. شرعی مسائل کے حوالے سے ہماری گفتگو چل رہی تھی. آج بھی کچھ مسائل آپ کی خدمت میں پیش ہیں جو نماز جمعہ کے حوالے سے ہیں, کیونکہ نماز جمعہ سے مربوط بھی کچھ مسائل ایسے ہیں جو مومنین تک پہنچنے ضروری ہیں. نماز جمعہ کثرت سے شرکت کی جاتی ہے, لوگ شرکت کرتے ہیں, اور تاکید بھی ہے کیونکہ نماز جمعہ ظہر کے دن فضیلت رکھتی ہے, افضل ہے. اگر کوئی نماز ظہر پڑھنا چاہتا ہے اور نماز جمعہ پڑھنا چاہتا ہے تو ان دونوں میں افضل یہی ہے کہ انسان نماز جمعہ پڑھے. اگر نماز جمعہ اپنے شرائط کے ساتھ برپا ہو رہی ہے, نماز اپنے شرائط کے ساتھ اگر قائم کی جا رہی ہے, تو بہتر یہ کہ نماز جمعہ میں شرکت کریں, کیونکہ جمعہ کا دن بھی ان دنوں میں سے ہے جس کو مسلمین کے لیے, مسلمانوں کے لیے عید شمار کیا گیا ہے. تو نماز جمعہ کے حوالے سے کچھ مسائل ہیں. مثلا یہ کہ نماز جمعہ کیا زمان غیبت امام علیہ الصلوۃ والسلام میں واجب ہے یا واجب نہیں. دیکھیں, نماز جمعہ غیبت کے زمانے میں اکثر جو مجتہدین کا فتویٰ ہے مشہور, وہ یہی ہے کہ واجب تخیری ہے. واجب تخیری اسی کو کہتے ہیں, یعنی آپ مختار ہیں, مخیر ہیں, آپ کو یہ اختیار ہے کہ جمعے کے دن یا تو نماز جمعہ میں شرکت کر لیں, اور اگر آپ نے نماز جمعہ میں شرکت کر لیا تو پھر نماز ظہر پڑھنے کی ضرورت نہیں. لیکن اگر نماز جمعہ کسی کی وجہ سے نہیں جا سکے, نہیں جانا چاہتے ہیں, تو پھر آپ نماز ظہر پڑھ سکتے ہیں. یہ کہ اگر آپ نے جمعہ پڑھ لیا ہے تو ظہر آپ سے ساقط ہو جاتی ہے, تو اسی لیے اس کو واجب تخیری کہا جاتا ہے. تو واجب ہے, ایسا نہیں کہ جمعے کے دن نماز جمعہ مستحب ہو. بعض لوگ یہ کہتے ہیں, مولانا جمعے کی نماز ہم کس نیت سے پڑھیں, واجب کی نیت سے پڑھیں یا مستحب کی نیت سے پڑھیں؟ اگر واجب کی نیت سے پڑھیں تو ظہر پڑھنا ضروری ہے, اگر مستحب کی نیت سے پڑھیں تو ظہر پڑھنا ضروری ہے. تو دیکھیں, نماز جمعہ جو ہے وہ واجب تخیری ہے, وہاں پہ مستحب کی نیت کوئی تصور ہی نہیں ہے. وہ چیز جو مین ہے وہ یہ ہے کہ آپ جمعے کے دن آپ کو اختیار ہے کہ یا نماز جمعہ پڑھ لیں اور یا ظہر پڑھ لیں. اب آپ کہتے ہیں بھائی ہم نے نماز جمعے کا انتخاب کیا, ہم نماز جمعہ پڑھتے ہیں, تو واجب کی نیت ہوگی قربتاً للہ, اس عنوان سے کہ یہ ایک فرد ہے دو واجب میں سے, جو کسی ایک میں سے ہمیں اختیار تھا کہ ہم ایک کو انتخاب کریں. تو مستحب کی نیت سے نماز جمعہ نہیں پڑھی جائے گی, قربتاً للہ پڑھ لیں. واجب تو واجب تخیری ہے, یہ قربتاً للہ پڑھ لیں. اب اگر کوئی نماز ظہر بھی پڑھنا چاہتا ہے, احتیاط کا بھی تقاضا ہے, کوئی پڑھنا چاہتا ہے, تو کوئی حرج نہیں ہے. بہت سے ائمہ جماعت اور بہت سے مومنین پڑھتے ہیں کہ نماز جمعہ پڑھ لیا, اس کے بعد نماز ظہر فرادے ہی پڑھ لیا, اس کے بعد نماز عصر کی جماعت ہو گئی, تو ایسا سلسلہ ہے. تو یہ نماز جمعہ کے واجب ہونے کے حوالے سے تھا. ایک سوال نماز جمعہ کے وقت کے حوالے سے, کہ نماز جمعہ کا جو وقت ہے وہ کتنا ہے اور کب ہے جمعے کے دن؟ یہ تو سب کو پتہ ہے کہ زوال کے بعد وقت شروع ہوتا ہے, لیکن کب تک یہ وقت رہتا ہے؟ مثال طور پہ ہم غروب تک نماز جمعہ پڑھ سکتے ہیں, شام میں 4 بجے نماز جمعہ پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں. آیت اللہ سیستانی کا اور بہت سے مجتہدین کا جو فتویٰ ہے, خیر آیت اللہ سیستانی نے اور بہت ہی محدود طور پہ بیان کیا ہے کہ جو زوال کا وقت ہوتا ہے, زوال عرفی جسے کہا جاتا ہے, یعنی جب سورج نصف النہار پر ہو اور اذان ظہر کا وقت ہوتا ہے, وہی سایہ جو میں بیان کیا تھا, وہ سایہ جب شاخص کا کم ہونے کے بعد بڑھنے لگتا ہے تو ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے. تو اگر اول وقت نماز جمعہ شروع ہو رہی ہے تو اس وقت سے لے کر 40 منٹ تک اگر خطبے ہوتے ہیں اور 40 منٹ کے بعد نماز جمعہ شروع ہو جاتی ہے, تو آیت الاستانی کے ہاں کافی ہے, کیونکہ اول وقت عرفی مہم ہے نماز جمعہ کے لیے. اور جو روایات وغیرہ میں آیا وہ بھی یہی آیا ہے کہ جو سایہ ہے 2 ہفتوں میں شاخص 2-7 شاخص تک جب وہ پہنچ جائے تو تب تک جمعہ کا وقت ہوتا ہے. تو اب موسم کے لحاظ سے دیکھا جائے تو گرمی ٹھنڈک اس میں ممکن ہے, کبھی سایہ
तुलानी हो, कभी वक्त कम ज़्यादा हो, कभी कम हो, तो इस हवाले से जो एक मेयार पेश कर दिया है आयतुल्लाह ने कि कम से कम हद अकल जो एहतियात के मुताबिक ये है कि आप 40 मिनट के अंदर, हद अक्सर 40 मिनट के अंदर आप अपने खुतबे को ख़त्म करके नमाज जुमा को आप पढ़ लें तो आपका जुमा क्या है काफ़ी होगा। और हद अकल इस हवाले से कि ये जो वक्त है घटता बढ़ता रहता है, तो उसमें जो एहतियात के मुताबिक वक्त था हद अकल उसको उन्होंने शामिल करके ये बयान किया है। तो अब अगर आपने इस वक्त में पढ़ लिया, लेकिन अगर खुतबा इतना तुलानी हो गया कि 40-45 मिनट के ऊपर गया, 55, 50, 60 और 75 मिनट तक चला गया, तो बिनाबर एहतियात वाजिब आयतुल्लाह सिस्तानी फजलुल्लाह के यहाँ आपको नमाज जुमा के बाद नमाज जोहर भी पढ़नी होगी। आपकी नमाज जुमा किफ़ायत नहीं करेगी जोहर से। आप ये सोचें कि अब जुमा हमने पढ़ लिया, जोहर न पढ़े, तो ये काफ़ी नहीं है। और अगर ये खुतबा 45 से 75 मिनट तक तो एहतियात वाजिब है, 40 से 75 मिनट तक, लेकिन अगर 75 मिनट से भी ज़्यादा हो जाता है तो फिर फतवा है कि आपकी जुमा काफ़ी नहीं है, जोहर हर हाल में आपको पढ़ना है। तो कभी ऐसा ही होता है कि जो जुमे का वक्त है वो जवाल का वक्त 12:30 बजे बतौर मिसाल है, बाद जहाँ पे 1 बजे 1:15 बजे शुरू होती है तब भी बहुत लेट है, तो उन्हें चाहिए कि नमाज ज़ुहर पढ़ें। तो जो आइम्मे जुमा हैं उनको भी अक्सर, बहुत से लोग ये मसाइल से वाकिफ़ भी हो गए हैं कि आयतुल्लाह सिस्तानी का जो रिसाला है तौज़िल मसाइल जामे, उसमें बयान हुआ है, हमने उसका तर्जुमा किया sistani.org पर, वो रिसाला मौजूद भी है। तो और जिन्हें नहीं पता है उन तक भी ये पैगाम पहुंच जाए। और बतौर मिसाल अगर ज़्यादा हो जाता है खुतबा, तो ये कह सकते हैं मोमिनीन को इत्तला दे दें, भाई खुतबा तुलानी हो गया, आप लोग एहतियातन नमाज जोहर भी पढ़ लें। तो ये इसका एक रायकार है। ये बात जहाँ पे देर में शुरू होता है, मोमिनीन नहीं जमा हो पाते, छोटी बस्ती है, ऐसे मसाइल हैं, अब देर में पता चला कि खुतबा शुरू हुआ, नमाज शुरू हुई, तो अब कुछ देर तो आदमी खुतबा देगा। अब जब खुतबा दिया तो जवाल से अगर हिसाब किया तो वो 1 घंटे करीब हो गए, 1.25 घंटे हो गए। तो ऐसे आलम में उन्हें चाहिए कि इन शरायत में वो नमाज जुहर को एहतियातन पढ़ें, बिना पर एहतियात वाजिब 40 मिनट से 75 मिनट तक अगर रात हो गया है खुतबा, तो 40 मिनट से ज़्यादा और 75 मिनट तक, तो बिना पर एहतियात वाजिब उन्हें चाहिए कि नमाज जुहर भी बजा लाए। एक सवाल ये भी है कि अगर एक फ़रसख से कम फासले पर दो नमाज जुमा हो गई, तो नमाज जुमा एक फ़रसख से कम फासले पर हो गई, तो इसमें से कौन सी सही होगी? क्योंकि फ़ासला जो होना चाहिए दो नमाज जुमा के दरमियान वो कितना होना चाहिए? एक फ़रसख का, एक फ़रसख तकरीबन होता है 5.5 किलोमीटर तकरीबन। तो अब अगर इससे कम में नमाज जुमा बस एक जगह हो रही थी, दूसरी जगह भी शुरू हो गई, इत्तला नहीं थी, ख़बर नहीं थी, या एक जगह पहले से होती आई, तो अब इसमें कौन सी सही है? तो इसमें ये देखा जाएगा कि कौन सी नमाज से जुमा पहले शुरू हुई है शरायत के साथ, और पहले जो पहले शुरू हुई है वही नमाज जुमा सही कहलाएगी, और जो बाद में शुरू हुई वो बातिल कहलाएगी। अब बहुत से मौक़े पर इंसान को पता नहीं होता कि कौन से पहले शुरू हुई कौन से बाद में शुरू हुई, तो अगर ये नहीं पता है कि कौन से पहले शुरू हुई कौन से बाद में शुरू हुई, तो एहतियातन आपको नमाज जोहर पढ़ना होगा। और पहले शुरू होने मेयार ज़माने के लिहाज से नहीं कि हमारे यहाँ 40 साल से हो रही थी, वहाँ अभी तो 4 साल से शुरू हुई, हर जुमे के दिन आप हिसाब करेंगे कौन सी नमाज जुमा पहले आगाज़ हुई, वो मेयार है। ज़माना मेयार नहीं कि कहीं होती आती रही है, और कहीं अखलाकन अच्छी चीज़ नहीं है, कहीं हो रही है कोई दूसरे लोग शुरू कर दें, जब फासला नहीं तो ना शुरू करें। लेकिन अगर शुरू हो जाती है तो दोनों की शरी जिम्मेदारी है कि इस चीज़ को मद्देनज़र रखें कि जहाँ भी पहले शरायत के मुताबिक शुरू होगी वो सही है और दूसरी क्या है बातिल है। तो अगर इल्म नहीं हुआ, हमें पता ही नहीं चला कि कहाँ पहले शुरू हुई कहाँ बाद में शुरू हुई, तो हम क्या करें? तो वहाँ पर आपका एहतियात का तकाजा यही है कि आप नमाज जुहर भी बजा लाएँ। अब यहीं पर एक चीज़ ये भी लोग पूछते हैं कि मौलाना कई रास्ते हैं, अब किस रास्ते से हम हिसाब करें? एक फ़रसख 5.5 किलोमीटर किस रास्ते से हिसाब करें? एक रास्ता है जो 6 किलोमीटर होता है, दूसरा रास्ता 5 ही किलोमीटर होता है। अब दो रास्ते हैं, कौन रास्ते से हम हिसाब करें कि फ़ासला? यहाँ तक भी कभी कभी मसाइल पेश आते हैं, लोग पूछते भी, तो वहाँ पे ये देखा जाएगा कि गालिब तौर पे गालिबन किस रास्ते का इस्तेमाल होता है रफ्तो आमद में,
जो रास्ता ज़्यादा इस्तेमाल होता है, गालिबी रास्ता है, कहते हैं यहाँ पर यहाँ से वहाँ जाने का मामूली, जो मामूल के मुताबिक जो रास्ता है वो यही है, शॉर्टकट में गली कूचे से जाके नहीं, जो एक मामूल के मुताबिक रास्ता उसका है, जो एक मामूली और गालिबी उसका रास्ता है, गालिबन उस रास्ते को उसका रास्ता कहा जाता है, इस्तेमाल में आता है, वही रास्ता में आ रहा है, उसको अगर उस वो फासला पूरा होता है तो फिर वहाँ पर आप नमाज जुमा बरगुजार कर सकते हैं, कायम कर सकते हैं, अगर नहीं होता है तो फिर आप कायम नहीं कर सकते। इसी हवाले से, जुमे के हवाले से एक सवाल ये भी है कि नमाज़े जुमे के खुतबे में शिरकत करना लाजिम है? अब ये भी सवाल में ही मैं, बहुत से लोग पहुँचते हैं, खुतबा हो रहा है, ये टाइम नहीं है, जुमे के दिन उसले जुमा कर रहे थे, या बाज़ मुल्कों में छुट्टी होती है, जैसे हमारे संडे की वीकेंड होता है, तो बाज़ जहाँ पे फ्राइडे को छुट्टी होती है, अब लेट में उठे, लेट में तैयार हुए और पता चला वहाँ पहुँचे तो खुतबा शुरू हो चुका था, एक खुतबा हो चुका था, दूसरा खुतबा दे रहा है, तो क्या हम नमाज़े जुमा हमारी सही है सही नहीं है, हमें ज़ोर पढ़नी होगी? तो देखें, नमाज़े जुमा का जो खुतबा है, खुतबे में शिरकत वाजिब नहीं है। अगर आप अपने घर से उठ के नहीं जाते हैं उस टाइम जब आप खुतबा हो रहा है, तो कोई हर्ज नहीं, क्योंकि खुद जुमे में भी शिरकत वाजिब नहीं, वाजिब तखीरी, तो उसी तरह जुमे के खुतबे में भी शिरकत वाजिब नहीं है कि आप जाएँ तो हतमन खुतबे ही में जाएँ, वरना आपकी जुमा नाकिस हो जाए, नहीं। आप अगर खुतबे में भी पहुँच जाते हैं, पहले खुतबे में, दूसरे खुतबे में, तब भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन हाँ, एक चीज़ यहाँ काबिल तवज्जो है कि अगर आपने खुतबे में शिरकत की, यानी नमाज जुमा में जहाँ पे खुतबा हो रहा है आप नमाज जुमा में हाज़िर हो गए, जब वहाँ पहुँच गए, बैठ गए जाके, यानी आप नमाज जुमा में हाज़िर हैं, तो अब वहाँ आपको इजाज़त नहीं है कि खुतबे में बेजा बातें करें, इधर उधर मसरूफ़ रहें, खुतबा सुनना ज़रूरी, खुतबे से बेतवज्जोही जायज़ नहीं है, बल्कि ज़रूरी है कि आप खुतबे को सुने, दुनियावी काम में या बातचीत में मसरूफ़ हो के खुतबे की तरफ अगर तवज्जो नहीं कर रहे हैं तो ये काम आपका जायज़ नहीं। कभी होता है आदमी गया, पता चला बातें कर रहा है, नहीं, तो ये खुतबे की तौहीन है, नमाज जुमे की तौहीन है। आप नहीं जाते हैं, लेट में जाते हैं, बात अलग है, लेकिन अगर गए तो आपकी शरई जिम्मेदारी है, शरई वजीफ़ा ये है कि आप खुतबे को सुने, और उसको जो है ये भी जुज़े वाजिबात है, क्योंकि ये जो नमाज जुमा है 2 रकत है और 2 खुतबे हैं, तो जो नमाज जहर 4 रकत है, ये नमाज जुमा के जो 2 खुतबे हैं वो नमाज जहर की जो 2 रकत कम हो जाती है जुमे की नमाज में, उन 2 रकत की जहाँ पर ये 2 खुतबे, 4 रकत थी तो अब 4 रकत में 2 रकत नमाज जुमा हो गई, 2 खुतबे हो गए 2 रकत की जगह पे, तो ये भी नमाज जुमा का एक जुज़ है, तो अगर आप वहाँ मौजूद हैं तो सुनना ज़रूरी है। कोई ऐसा काम जो खुतबे को सुनने में आपके लिए मुज़ाहमत हो, दुनिया उमूर मशगूल रहना जायज़ नहीं। हाँ, आप हाज़िर नहीं होते, वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन नमाज जुमा में शिरकत कहाँ तक कर सकते हैं, ये भी सवाल है कि हम पहुँचे और नमाज जुमा शुरू हो गई थी, मिसाल तौर पर इमाम रुकू में पहुँच गया या 2री रकत में, तो क्या हम नमाज जुमा में शिरकत कर सकते हैं? तो नमाज जुमा के सवाब में शिरकत और वाजिब अदा होने के लिए ज़रूरी है कि कम से कम आप 2री रकत के रुकू में इमाम तक पहुँच जाएँ। अगर 2री रकत के रुकू में इमाम तक पहुँच गए हैं तब आपका जुमा जो है सही हो जाएगा। तो आप फिर 1 रकत, जैसे जमात में शिरकत करते हैं बहुत से लोग, जमात पहुँचे, इमाम पहली 2री रकत में है, 3री रकत में, और पहुँचे देखा कि शिरकत कर लिया आपने, तो बाकी रकत फिर आप पढ़ते हैं, तो वैसे ही जुमे में भी है, अगर आप 2री रकत में शिरकत करते हैं नमाज जुमा की, तो 1 रकत और सिंपल तरीके से जैसे नमाज़ पढ़ते हैं आप, 1 रकत और आप बजा लाएंगे और आपकी नमाज जुमा सही कहलाएगी। अलबत्ता हर हाल में तवज्जो होनी चाहिए कि नमाज जुमा पढ़ने के बाद अगर कोई एहतियातन नमाज जहर पढ़ता है तो कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि नमाज जुमा में वाजिब तखीरी है, बहुत से मुज्तहिदीन यही कहते हैं, लेकिन बहुत से लोग ये कहते हैं गैबत ज़माने इमाम, गैबत इमाम ज़माना इस्लाम में नमाज जुमा है ही नहीं, या शुबा करते हैं, इश्काल करते हैं, तो अगर कोई एहतियातन नमाज जोर भी पढ़ना चाहता है तो कोई हरज नहीं है। कुछ सवाल नमाज जुमा में मुसाफिर के हवाले से, कि क्या जो शख्स सफ़र में है, ट्रेवलिंग कर रहा है, क्या वो नमाज जुमा में शिरकत कर सकता है, सवाब में शरीक होना चाहता है, खुतबा सुनना चाहता है,
बहुत से लोग पाबंद हैं नमाज जुमा की, अच्छी चीज़ है। तो अब सफ़र में हैं, अब चाह रहे हैं कि जुमा में शिरकत कर लें, तो क्या जुमे में शिरकत कर सकते हैं? या इसमें कोई शर्त है कि उसने 10 दिन का कज़्द किया हो, नमाज़ पूरी हो, तभी शिरकत कर सकता है? तो नमाज जुमे के लिए ऐसी कोई शर्त नहीं है, नमाज जुमे के लिए ऐसी कोई शर्त नहीं है कि आप मुसाफिर ना हों, या ये कि मुसाफिर हों तो 10 दिन का कज़्द करें आपकी नमाज़ पूरी हो, ऐसी कोई शर्त नहीं। मुसाफिर हर हाल में नमाज जुमा में शिरकत कर सकता है, चाहे वो उन मुसाफिर में से हो जिसने जाके 10 दिन का कहीं कज़्द किया है उसकी नमाज़ पूरी है, और ख़ा उन मुसाफिर में से हो कि जिसकी नमाज़ कसर है, 2 रकत है। दोनों मुसाफिर नमाज जुमा में शिरकत कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। बल्कि न ये कि मुसाफिर नमाज जुमा में शिरकत नहीं कर सकता, बल्कि मुसाफिर इमाम जमात जो है वो नमाज जुमा को पढ़ा भी सकता है। कि भी एक सवाल पूछते हैं कि मेरे इमाम जमात मुसाफिर है, या बहुत सी नमाज जुमा ऐसी होती कि कहीं देहात है, कहीं गांव है, वहाँ पे मौलाना नहीं होते। अब शहर से मौलाना को दावत करते हैं, मौलाना आप हर जुमे आ जाइए, हमारा जुमा पढ़ा दीजिए। अब मौलाना 30 किलोमीटर 40 किलोमीटर का सफ़र करके आते हैं, नमाज जुमा पढ़ाते हैं। तो पढ़ा सकते नहीं पढ़ा सकते? पढ़ा सकते हैं, कोई हरज नहीं है। बस नमाज जुमा में मुसाफिर होने के हवाले से कोई मसला नहीं। वो और बात है कि अगर दो इमाम हों, एक हाजिर हो, एक अपने वतन में हो, एक हाजिर हो और एक मुसाफिर हो, तो जो हाजिर इमाम है उसको मुकद्दम किया जाए, उसको मौका दिया जाए कि वो नमाज जुमा या नमाज जमात पढ़ाए। लेकिन अगर नहीं है तो आप मुसाफिर को भी बुलाकर नमाज जुमा पढ़ सकते हैं, कोई हरज नहीं। एक सवाल ये भी है कि क्या औरतें नमाज जुमा पढ़ सकती हैं? तो ये भी वही जमात की तरह मरबूत है कि बहुत से लोग पूछते हैं औरतें नमाज जमात पढ़ सकती हैं। लेकिन औरतें भी नमाज जुमा में शिरकत कर सकती हैं। पहले भी हमने इशारा किया कि इस्लाम गर्चे यही ताकीद करता है कि औरतें जहाँ तक हो सकें, औरतों का जो मस्जिद है, जो उनकी जिहाद की जगह है, वो उनका घर है, मस्जिदुल मरअते बैतुहा, खातून की जो मस्जिद है उसका घर हुआ करता है। लेकिन अगर शिरकत करना चाहती हैं तो कोई हर्ज नहीं। इसीलिए नमाज ईद के बारे में, नमाज जुमा के बारे में, बिलखुसूस नमाज ईद में तो ख़ास तौर पे ये मिलता है कि कहा गया कि ख़वातीन जो जवान हैं वो ना जाएं। नमाज ईद सहरा में जाके पढ़ते हैं, या जहाँ पे आपके ईदगाह होती है तो है कि नमाज ईद के लिए आप सहरा में जाएं। तो इसीलिए ईदगाह हमारी मस्जिद से हट के बनाई जाती है, क्योंकि पहले ज़मीन का मसला नहीं था, लोग कब्रिस्तान जहाँ है, मैदान है, वहाँ पर ईदगाह बना दिया कर, वहाँ का एक ख़वातीन जाएँ लेकिन जो जवान ख़वातीन हैं वो ना जाएँ। तो ये चीज़ हर इस्लाम के रूल में है, इसको मद्देनज़र रखें। नमाज जुमा में अगर शरायत के साथ ख़वातीन, बिलखुसूस वो ख़वातीन जो मुसीन शिरकत करना चाहती हैं, तो कोई हरज नहीं है। तमाम तर वो शरायत जो उनके लिए हैं, ख़वातीन के लिए भी हैं, लेकिन ये कि शिरकत करना चाहें तो शिरकत कर सकती हैं, लेकिन वाजिब नहीं है उनके लिए। और बेहतर यही है कि ख़ातून अपने घर को अपनी मस्जिद करार दे। जुमे के दिन जुहर से पहले लोग सफ़र नहीं करते, इसका क्या हुक्म है? हाँ, ये भी एक सवाल है जो पूछा जाता है कम बेश, देखा भी है हमने भी, कहते हैं भाई जुमा है हम तो जुहर बाद जाएंगे, कहीं सफ़र करना, तो क्या ऐसा सफ़र करना हराम है? जुमे के दिन अगर पहले सफ़र कर लिया तो गुनाह हो जाएगा। तो ऐसा कोई इस्लाम में कंसेप्ट नहीं है कि जुमे के दिन अगर जुहर से पहले आपने सफ़र कर लिया तो हराम है। हाँ, बेहतर है, हमारी रवायत में मिलता है, क्योंकि जब जुमे के दिन आप नमाज जुमा से पहले सफ़र पर निकल जाएंगे तो फिर जुमा कैसे पढ़ेंगे? फिर जो जुमे के अमाल हैं, गुस्ल है या बहुत सी नमाज़ें हैं, वो कैसे बजा लाएंगे? तो इस्लाम कहता है भाई जुमे के दिन जब आप हैं तो अपने घर पर रहें या नमाज जुमा में शिरकत करें, जो इबादत हैं। सफ़र करना है तो जहर के बाद सफ़र शुरू करें, लेकिन अगर कोई करना चाहता है तो ये सफ़र कोई नाजायज़, या ऐसा नहीं कि सफ़र नहस हो जाएगा, ये भी लोग कहते हैं सफ़र नहस हो जाएगा, तो सफ़र भी नहस नहीं होगा। और अगर किसी को ऐसा खौफ लगता है तो एक शख्स छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में आता है और आगे पूछता है कि मौला, हम कभी सफ़र में जाना चाहते हैं और हमको लगता है कि नहस है या इस्तिखारा नहीं आता है, या कोई ऐसी चीज़ पेश आती है कि हमको लगता है कि हमारा सफ़र नहस हो जाएगा, हमारा सफ़र कामयाब नहीं होगा जिस मकसद के लिए जा रहे हैं, तो हम क्या करें? नहस तारीख़ों में हम सफ़र करना चाह रहे हैं, बहुत सी तारीख़ें नहस हैं जिसमें सफ़र दिया है कि सफ़र ना करें। तकवीम में आप देखिए, यानी जंत्री में, तो उसमें बयान क्या होता है? तो क्या इन दोनों में हम सफ़र कर ही नहीं सकते? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, क्यों नहीं, सफ़र कर सकते हो अगर ऐसा लगता है कि
सफ़र करना है और कुछ तुम्हारे दिल में ऐसा कुछ एहसास है तो सदका निकाल दो। खुद इमाम अली सलाम बता रहे, सदका निकाल के चले जाओ, तो जो भी कोई मुश्किल या बला ऐसी कुछ होगी तो वो दफ़ा हो जाएगी। तो ऐसा नहीं कि अगर सफ़र किया तो ये हराम, ख़वातीन के ये ज़्यादा पाया जाता है कि बहुत सख्ती से ये काम तो आप कर ही नहीं सकते, यानी आप गुनाह कर लें वो चलेगा लेकिन ये नहीं कर सकते, तो ऐसा नहीं है। इस्लाम में हर चीज़ का अपना एक मकाम है, एक अपना जो चीज़ अहमियत रखती थी इसीलिए इस्लाम ने उसे वाजिब और हराम कर दिया कि हाँ भाई ये चीज़ हलाल में आपको करनी, और जो चीज़ अहमियत नहीं रखती थी, या ये भी कहते हैं कि बात आई तो ये भी पेश करते थे कि भाई सफ़र में हम निकले और कुछ ऐसा हादसा पेश आ गया, बिल्ली ने रास्ता काट दिया, ये तमाम चीज़ें हैं। तो ऐसा कुछ इस्लाम में नहीं है। अगर आपको लगता है तो कभी एहसास हुआ तो सदका निकाल के आप उस काम को अंजाम देते हैं। और इस्लाम में वैसे भी फाले बद करने को बहुत पसंदीदा पसंदीदा काम शुमार नहीं किया गया है। हाँ, फाले नेक आप करें, नेक फाल करने को, और कुरान हदीस भी यही बयान करती है कि अना इंदा ज़न्ने अब्दी अल मोमिन, हदीस कुदसी में जो नकल होता है कि खुदा फरमाता है कि मैं अपने बंदे के गुमान के पास हूँ, यानी जैसा वो मुझसे गुमान रखता है वैसे मैं उसके साथ करता हूँ। अब बाद लोग बदगुमानी में रहते हैं कि मेरे साथ ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो वो आपकी फ़िक्र आपके हादसे की तरफ ले जाती, खुदा नहीं है उस चीज़ में, नहीं है। आप हमेशा अच्छा सोचें, कहते हैं ना आप हमेशा अच्छा सोचो, तो खुदा के बनिस्बत तो हमेशा अच्छा ही सोचना चाहिए। अगर खुदा से आप हुस्न ज़न रखेंगे, जो गुमान रखेंगे तो वैसे ही होता है। तो फाले नेक करें, फाले बद ना करें। अब जुमे की बात थी तो एक दो सवाल गुस्ल जुमा के हवाले से थे, वो भी पेश कर दें कि गुस्ल जुमा का वक्त कब होता है और गुस्ल जुमा के साथ क्या हम नमाज़ वगैरह पढ़ सकते हैं। देखिए, गुस्ल जुमा का वक्त जो बेहतरीन वक्त है उसका जवाल तक है, बेहतर ये कि जवाल से पहले तक गुस्ल जुमा कर लिया जाए। लेकिन अगर आपने जवाल से पहले तक नहीं किया है तो उस सूरत में आप गुरूब तक भी गुस्ल जुमा कर सकते हैं, गरचे बेहतर है कि वहाँ अदा और क़ज़ा की नीयत ना करें। क्या मकसद? मकसद ये कि जो उसका असली वक्त है वो जहर तक, जवाल तक है, उसके बाद इसमें एक शुबा है, इसलिए आयतुल इस्तानी ने कह दिया कि भाई बेहतर ये कि आप अदा और क़ज़ा की नीयत ना करें, यानी शुबा ये है कि इसका वक्त सिर्फ जवाल ही तक हो। तो बेहतर ये है, गरचे जो दलीलें हैं उनसे यही साबित होता है कि आप गुरूब तक गुस्ल जुमा कर सकते हैं, लेकिन बेहतर ये कि जवाल से पहले करें, फजीलत का वक्त वही है, लेकिन अगर गुरूब तक भी कर लेते हैं तो काफ़ी है। और ये भी है कि अगर आपने जुमे के दिन गुस्ल नहीं किया किसी उज़र की वजह से तो आप उसकी क़ज़ा भी बजा ला सकते हैं। और इसी तरह शब जुमा में अगर आपको लगता है कि जुमे के दिन पानी मैसर नहीं होगा या कोई ज़रूरी सफ़र पे जाना है, किसी और काम में आप बिज़ी होंगे, गुस्ल जुमा नहीं कर सकेंगे, तो आप शब जुमा भी गुस्ल जुमा कर सकते हैं। यानी बहुत ताकीद है, क्योंकि गुस्ल जुमा का जो इस्तेहबाब है उसकी जो बरकतें हैं बहुत हमारी रवायत में उसके बनिस्बत ताकीद मिलती है। गुस्ल जुमा से क्या हम नमाज़ पढ़ सकते हैं? अरे भी एक सवाल है कि गुस्ल जुमा उन गुस्लों में से है कि उसके साथ नमाज़ पढ़ी जा सकती है, तो जी बेशक गुस्ल जुमा उन मुस्तहब गुस्लों में से है जिनका जिसका मुस्तहब होना साबित है क़त'ई तौर पर और बहुत ताकीद है, इसलिए आप गुस्ल जुमा करके बग़ैर वज़ू किए नमाज भी पढ़ सकते हैं। अलबत्ता वज़ू करना यहाँ पे हराम नहीं है, गुस्ल जनाबत की तरह नहीं है। बाद लोग सोचते हैं कि जैसे गुस्ल जनाबत में है तो आप वज़ू कर ही नहीं सकते, हराम है, लेकिन गुस्ल जनाबत से हट के चाहे वो गुस्ल जुमा हो चाहे वो कोई दूसरा गुस्ल हो, उन तमाम गुस्ल में आप अगर वज़ू करना चाहते हैं तो कोई हरज नहीं है। आखिरी सवाल गुस्ल जुमा के हवाले से है कि अगर गुस्ल जुमा करना भूल गया हो तो क्या उसकी क़ज़ा बजा ला सकते हैं? इशारा किया हमने कि जी नमाज गुस्ल जुमा की क़ज़ा भी है और क़ज़ा भी अगर आप बजा लाते हैं तो वो वज़ू से किफ़ायत करेगी। अगर क़ज़ा भी आप बजा लाते हैं तो अगर क़ज़ा आपने अंजाम दिया है, और बता ऐसा नहीं कि पूरे हफ्ते आप क़ज़ा बजा लाएं, शनिचर के दिन तक इजाज़त है कि आप क़ज़ा बजा ला सकते हैं। ये नहीं कि पिछले हफ्ते ही क़ज़ा अगले हफ्ते में हम कर रहे हैं, नहीं, एक दिन पहले शबे जुमा या शनिचर के दिन तक इजाज़त है कि आप क़ज़ा बजा लाएं। तो अगर क़ज़ा बजा लाना चाहते हैं सवाब को दर करने के लिए तो क़ज़ा भी बजा ला सकते हैं और आपको इंशाल्लाह उसका अजर व सवाब मिलेगा। तो अज़ीज़ों, आज की जो तारीख गुजरी है 21 माह मुबारक रमज़ान, बहुत ही मुसीबत,
बहुत ही मसाइब का दिन था, और हम जिस हालात से गुज़र रहे हैं, ये लॉकडाउन के हालात, अय्याम अज़ा गुज़र रहे हैं, मौलाए कायनात की शहादत और मौलाए कायनात की शहादत की इतनी अजीम मुसीबत, लेकिन हम खुल के ना आज़ादारी कर सके, ना जुलूस मना कर सके। और ज़ाहरी तौर पे जो जुलूस होते थे, लखनऊ में हो रहे थे या दूसरी जगहों पे होते थे, लोग नहीं कर सके। तो ये भी वाकई हमारे गम में मज़ीद इजाफे का बाइस है कि हम मौला का जिस तरीके से गम हमें मनाना चाहिए था। और बस यही दुआ है कि हमारा वक्त का इमाम हमारी नुसरत करे और ज़ुहूर फरमाए कि ये जो मुश्किल हैं, जो परेशानियाँ हैं, और जो चाहने वाले ख़ास तौर पे सभी परेशान हैं, लेकिन जो परेशानियाँ सबके लिए हैं उसमें चाहने वालों के लिए भी हैं, तो खुदा वक्त के इमाम की बरकत से इन मुसीबतों को हमसे दूर करें। हाँ जीज़ो, आज मौलाए कायनात हमारे दरमियान नहीं रहे, 22 रमज़ान की तारीख आ चुकी है, और अगर एक मरतबा हम शहर कूफे में जा के देखते हैं तो पूरा कूफा मौलाए कायनात का आज़ादार है। हर जगह से रोने की आवाज़ आ रही है, क्योंकि मुत्तकियों का इमाम, मोमिनों का इमाम इस दुनिया से जा चुका है। दर व दीवार से रोने की आवाज़, हर तरफ़ से, कहीं यतीमों के रोने की आवाज़ है, कहीं बेवा व असीरों के रोने की आवाज़ है, हर तरफ़ से। क्यों? क्योंकि एक ऐसा इमाम इस दुनिया से गया है अजीज़ों, जो सिर्फ़ मोमिनों मुत्तकियों का इमाम नहीं, बल्कि लावारिस, परेशान, मुफलिसों का सरपरस्त और मुश्किल गुशा भी था। अज़ीज़ों, इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम के बारे में मिलता है कि बाद शहादत मौलाए कायनात एक मरतबा वो बाहर गए, कूफे से किसी गली से गुज़र रहे थे, तो देखा कि कहीं से रोने की आवाज़ आ रही है, किसी नाबीना शख्स के रोने की आवाज़ आ रही है। तो एक मरतबा इमाम हसन उसके करीब जाते हैं, जाने के बाद उससे पूछते हैं कि शख्स, तू क्यों रो रहा है, क्या हो गया है तुझे, वजह क्या है? तो कहा कि मैं 3 दिन से भूखा हूँ, मुझे कोई खाना और पानी देने वाला नहीं है। कहा, क्यों, क्या हो गया है? कहा, एक शख्स था जो हर रोज़ मेरे लिए खाने और पानी लाता था और मुझे सैराब करता था, लेकिन 3 दिन हो गए वो शख्स नहीं आया है। कहा, क्यों, वो शख्स कौन था? कहा, मुझे ये तो नहीं पता, लेकिन 3 दिन से मैं उसका इंतज़ार कर रहा हूँ। एक मरतबा इमाम हसन मुजतबा तड़प उठते हैं और कहते हैं कि ऐ शख्स, वो कोई और नहीं, तेरा आका और मौला अली था, हमारे वक्त का इमाम, मेरा बाबा अली मुर्तज़ा था, जो तेरे लिए इन तमाम चीज़ों का अहतमाम करता था। ऐ शख्स, तू घबराना, मैं तेरी मुसीबत और तेरी इस भूख और प्यास का इंतज़ाम कर दूंगा, लेकिन तू जान ले कि अब हमारा आका और मेरा बाबा इस दुनिया में नहीं रहा, अली इस दुनिया से चले गए, इब्ने मुलजिम की तलवार से अली को ज़िब कर दिया गया। अला लअनतुल्लाह अलल क़ौमिज़ ज़ालिमीन वसयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्यमुन क़ल्बिन यन्क़लिबू।